हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप देख रहे हैं आरजे रजत व्लॉग और मैं रजत चौहान आज एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। सो गाइस, जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे हाथ में है एक ट्राइपॉड जो मैंने अमेज़ॉन से परचेज़ किया था और मैंने ये काफ़ी चीपेस्ट प्राइस में परचेज़ किया था। तो वीडियो के एंड तक बने रहे, मैं आपको बताऊँगा कि ये मैंने कितने का परचेज़ किया था और इसके फ़ीचर बताऊँगा आपको। तो डोंट वेस्ट योर टाइम, करते हैं वीडियो शुरू। तो सो गाइस, जैसा कि देख रहे हैं अमेज़ॉन की पैकिंग है। अमेज़ॉन के कार्डबोर्ड के डब्बे में मिला है। एक अंदर है इसका पाउच, ब्लैक कलर का है, काफ़ी अच्छा है पाउच भी। तो ये है इसका एक होल्डर, तो इसको रखते हैं अभी हम साइड में। और ये निकला हमारा चमचमाता ट्राइपॉड। सो ट्राइपॉड काफ़ी अच्छा है, सिल्वर और ब्लैक का कॉम्बिनेशन है। इसको रखते हैं अभी साइड में। इसके अंदर कुछ और एक्सेसरीज़ है, वो देखते हैं। तो इसके अंदर देख सकते हैं जैसे कि आप एक ट्राइपॉड है अच्छा सा, और जो इसकी एक्सेसरीज़ है वो है सबसे पहले एक मोबाइल होल्डर, इजी टू यूज़, लेकिन उतनी ग्रिप ना दे पाए, लेकिन फिर भी काम चलाने के लिए ठीक है। और ये है ऑन ऑफ करने के लिए वीडियो फ़ोटोज़, ये है रिमोट, और इसमें फ़ोटोज़ क्लिक कर सकते हैं। और साइड में ब्लूटूथ से कनेक्ट करने के लिए बटन। तो सो गाइस, डोंट वेस्ट योर टाइम। अब इसको अटैचमेंट है जो ये इसके साथ अटैच करते हैं ट्राइपॉड के साथ, और फिर आपको मोबाइल फ़ोन लगा कर दिखाएगी और फ़ोटो भी खींचेगी इसमें। तो सो गाइस, इसको करते हैं इसमें सेट। तो देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छा है ट्राइपॉड, ब्लैक कलर का। ये इसका हैंडल है इसकी मूवमेंट के लिए, और इसके लेग्स 3 लेग्स है, सिल्वर और ब्लैक कलर का। और आप यकीन नहीं करेंगे, ये मैंने अमेज़ॉन से सिर्फ 399 रुपये में लिया है, तो काफ़ी चीपेस्ट प्राइस में है। तो अच्छा है, लेकिन केयर करनी पड़ेगी। और जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें लेग्स, जो इसके लेग्स हैं ये लॉक्ड अनलॉक्ड हो गए यहाँ से, फिर ये खुलेंगे, ये अनलॉक करके फिर लेग्स खुलेंगे। और बाद में इसको लॉक करो ताकि लेग्स बंद ना हो, फिर लेग्स बंद नहीं हो गए। और अच्छा है, हाइट भी काफ़ी अच्छी है इसकी, 400 के मुताबिक ठीक है। जैसे कि इसके कवर में देख रहे हैं इसके ये वेट है इसका 400 कुछ ग्राम का है, 50 ग्राम का। और हाइट है 1020 मिलीमीटर, तो साढ़े तीन फीट का है। अच्छा है, लेकिन थोड़ा और खुलेगा है ऊपर से। इसके मोबाइल होल्ड करके देख सकते हैं आप, थोड़ा सा ये नीचे से खुल जाएगा ऊपर को, एक आधा फीट और ये ऊंचा हो जाएगा। और काफ़ी अच्छा है, इजी टू यूज़ है, देख सकते हैं आप, थोड़ा सा और लंबा हो गया। तो इसमें हम सबसे पहले इसका जो रिमोट है वो ब्लूटूथ से कनेक्ट करेंगे। तो हम जैसा कि आपको दिखा रहे हैं ब्लूटूथ से रिमोट कनेक्ट। इसका जो नाम है वो मैं आपको दे दूँगा। तो देख सकते हैं आप, ये हो गया है कनेक्ट। अब करते हैं शुरू फोटोग्राफी। सो गाइस, जैसा कि मैं और डॉक्टर साहब बैठे, डॉक्टर साहब हमारे वीडियो बना रहे हैं। तो अच्छी है, फ़ोटोज़ अच्छी है, इसकी स्टैंड अच्छा है, तो आप देख सकते हैं। तो अगर आप परचेज़ करना चाहें तो कर सकते हैं। तो दिखाता हूँ मैं आपको कुछ इसकी वीडियोस, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को, और शेयर करना। तो थैंक यू गाइस।